अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज है बॉक्सिंग डे और यहाँ पे टोरंटो में आया हुआ है स्नो स्टॉर्म। आप देख सकते हैं। आप एक्साइटेड है जाने के लिए? नहीं। ये बिल्कुल एक्साइटेड नहीं है जाने के लिए, मेरी ज़िद पे जा रहे हैं। तो देखते हैं सिर्फ हम ही पागल हैं या मेरी तरह और भी लोग हैं। तो हम लोग जा रहे हैं ओशवा मॉल जो हम लोग के घर के पास है, देखने के लिए क्या डील्स है वहाँ पे। पर आप मौसम देखेंगे। ये है मौसम और अभी तक हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग को जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, क्योंकि कुछ नहीं दिख रहा, कोई रोड नहीं है। भाई विजिबिलिटी तो बिल्कुल लो है, जीरो है, जीरो। कल तक हम लोग को दूर तक सब दिख रहा था इसमें भी लोग यहाँ और हम लोग को लग रहा था कि हम ही लोग बेवकूफ़ हैं। और यहाँ की पार्किंग आप देख सकते हैं, कितनी दूर तक लोग हैं। तो हम लोग को लग रहा था कि हम ही लोग होंगे जो अकेले यहाँ आए होंगे, बट यहाँ पे एक भी पार्किंग स्पॉट नहीं खाली है, सारे के सारे फुल है, सब लोग आए हुए हैं। इतनी तेज स्नो स्टॉर्म, मतलब स्नो स्टॉर्म तेज ही होता है, बट इतनी ज़्यादा बर्फ़ है और ये पूरे दिन चलनी है। पर आज बॉक्सिंग डे है तो पार्किंग फुल है, इस वेदर में भी फुल। बॉक्सिंग डे बेसिकली होता है क्रिसमस के नेक्स्ट डे, जिसमें बहुत सारी अच्छी डील्स निकलती हैं। तो इस वजह से लोग पागल हैं इस दिन के लिए। ज़्यादा में 40% डिस्काउंट है। ओशो ऐसी जगह है जहाँ पे सिर्फ स्टेयर्स मिलते हैं नकाब में। बस आपको ये डील पसंद आई है। भीड़ और अंदर इतनी ज़्यादा भीड़ है, तो हम लोग ने सोचा कि नहीं जाते। हम लोग को शूज़ चाहिए थे, तो लेट्स सी यहाँ पे क्या मिलते हैं। इसे वाटरप्रूफ, तो ये वाला लग रहा है। That's all you need. That's all you need. It's just the scan. So it'll be okay. Sorry about that. No problem. Thank you. Have a good one. Thank you. स्लीपर्स नहीं, हमें स्लीव कवर चाहिए। स्लीव कवर, हाथों को ढकने वाला कवर। सो अब हम लोग जा रहे हैं फॉरएवर 21 में कुछ देखना है। मतलब If you qualify, लोगों को 1 घंटा लग गया सिर्फ अपने सिम कार्ड्स को चेंज करवाने में। अब हम लोग जा रहे हैं फॉरएवर 21। देखते हैं यहाँ कुछ मिलता है कि नहीं, वरना फिर अब फिर जाएंगे। गिफ्ट कार्ड वगैरह का सीन। हम लोगों ने फॉरएवर से थोड़ी शॉपिंग करी है। अब ये तो अच्छा लग रहा है। ये वाला हाँ, 54 कौन सा है ये? यहाँ पे शूज़ में सेल्फ सर्विस होती है। आप पसंद करें, फिर आप इनमें से खुद ही साइज़ ढूंढें अपना, जो भी आपको
पसंद आया है कैश काउंटर पे जाके पे कर दें। इंडिया में सही था, आप बस पसंद करें, वो खोल खोल के आपको पहना भी देंगे। हम तो थक गए हैं, आप थके हैं? तो चला जाए अब घर, स्टॉर्म तो कुछ ज़्यादा बढ़ भी गया है। गाइस बाहर -20 डिग्रीज है इस वक्त बाहर, और हम लोग यहाँ अंदर जैकेट्स उतार के रखे हुए हैं क्योंकि हम लोग को गर्मी लग रही है। ये हम लोग बाहर जाने की तैयारी कर रहे हैं यहाँ से। फाइनली हम लोग तैयार हो चुके हैं घर जाने के लिए। हम लोग ने आज ये सब इतनी सारी शॉपिंग करी है। लेट्स सी बाहर का क्या हालत है, कितनी बर्फ़ जमी हुई है। मोमेंट ऑफ ट्रुथ। कहते हैं बर्फ़ खूबसूरत होती है, पर जब ये ऐसे स्लश बन जाती है तो इतनी गंदी हो जाती है। थोड़ी ज़्यादा है और गाड़ी सबसे आगे लास्ट वाले में थी शायद। तो ये थी हम लोगों की बॉक्सिंग डे की शॉपिंग। अब हम लोग जा रहे हैं घर, बढ़िया कॉफ़ी पियेंगे, हॉट चॉकलेट बनाएंगे। हाँ थक गए यार। ओके बाय। और रुकिए रुकिए, मेरे पास ग्लव्स हैं, ग्लव्स से करिए, ग्लव्स से। पैर में बर्फ